नमस्कार दोस्तों, बीपी टेक्निकल चैनल में आप लोगों को फिर से स्वागत है बहुत दिनों का बाद। दोस्तों आज हम लोग वीडियो बनाने का पहले एक बात बोलना चाहता हूँ। बहुत दिन से वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मुझे बहुत दूर जाना पड़ा था और बहुत प्रॉब्लम भी था दोस्तों, इसलिए बहुत दिन बाद आज फिर से वीडियो बना रहे हो दोस्तों। आप लोग आगे लेके गया मुझे, ये देख के मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों, और उम्मीद है आप लोगों से कि और भी आगे लेके जाइएगा। तो दोस्तों आज हम लेके आया है एक अपाची 180 का इंजन। इसका ब्लॉक ख़राब हो गया था दोस्तों, और काइनेटिक जो है काइनेटिक भी ख़राब हो गया था दोस्तों। तो ये काइनेटिक हम लोग देखिए नया लगाया दोस्तों, ये ख़राब हो गया था तो ये नया लगाया है। तो आज ये 180 RTR का इंजन किसे फिटिंग करते हैं पूरा फुल इंजन आप लोगों को आज दिखाएंगे। तो दोस्तों बिना स्किप के वीडियो देखते रहिए दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, और चैनल में नया है दोस्तों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद। चलिए वीडियो शुरू करता हूँ। अभी थोड़ा दोस्तों यहाँ पे ऑयल डालना पड़ेगा। यहाँ पे ऑयल देने से क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे ऑयल देने से आप लोगों को जो काइनेटिक है ना, काइनेटिक का जो बीच का बेयरिंग है, बेयरिंग में पहुँच जाएगा ये।
तो दोस्तों हम लोग का जो इंजन है वो फिटिंग हो गया। अभी हम लोग का वीडियो बहुत लंबा हो गया दोस्तों, तो मेरे चैनल पे और भी वीडियो है दोस्तों, ब्लॉक फिटिंग का वीडियो भी है, आप लोग देख लीजिएगा। ब्लॉक फिटिंग जो मेन इंजन है वो आज का वीडियो में आप लोगों को हम दिखाया है। और दोस्तों कुछ बोलना है आप लोग तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा या ख़राब लगा जो भी हो आप लोग बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगने से दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद। फिर मिलेंगे अगली वीडियो लेके।